हेलो गाइस, आई एम प्रांजल शेखावत। आज मैं आपको बताऊंगी कि अपन कई वर्ड्स को सेम प्रोनाउंस करते हैं लेकिन उनका मीनिंग अलग होता है। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फर्स्ट इज नॉट, NOT, नॉट यानी कि नहीं। और दूसरा है नॉट, KNOT, इसका मतलब होता है गांठ। एंड द सेकेंड इज VOCATION, वोकेशन मतलब पेशा। और दूसरा है वेकेशन, VACATION, वेकेशन यानी कि छुट्टियाँ। और थर्ड है वीक, WEEK, वीक मतलब सप्ताह। और WEAK मतलब कमज़ोर। और FARE, इसका मतलब होता है किराया। FAIR, इसका मतलब होता है मेला। बाय बाय। इफ यू लाइक माई वीडियो, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। बाय बाय।